अभी हम आज जिस पौधे के संदर्भ में चर्चा करने जा रहे हैं, जिसको हम आम प्रचलन की भाषा में दम बूटी या दम बेल के नाम से हम इसको जानते हैं, ये वास्तव में यथा नाम तथा गुण है यह। जब हमें इसके एक बहुत ही चमत्कारिक गुण का पता चला तो हमने इस पौधे के ऊपर अपने तरह से यथासंभव अनुसंधान का प्रयत्न किया। एक बहुत ही बुजुर्ग महात्मा थे, तो महात्मा जी इस दम बेल की प्रशंसा करते हुए कहने लगे कि बेटा, यह ऐसा पौधा है कि यदि आदमी हर रोज़ एक पत्ता सुबह इसको मसल करके, गोल करके या चबा करके खा के गर्म पानी थोड़ा पी लें, यदि सिर्फ 3 पत्ता खा लेता है 3 दिन, तो उसी से ही उसके दमा पूरी तरह से ठीक हो जाता है। तो हमें लगा कि इतनी भयानक जो अस्थमा की जो परेशानी है, सांस रोग की परेशानी है, वो कैसे 3 दिन में 3 पत्तों से ठीक हो सकती है। तो हमने फिर इस दमबेल का बहुत रोगियों पर प्रयोग कराया। एक बार तो ऐसी स्थिति आई, आप देख रहे हैं इसमें से भी बहुत नीचे की पत्तियां सब ख़त्म हैं। हालांकि अभी हमने इस पौधे में कोई नाम लगाना बंद कर दिया, नाम लिख कर के हमने नहीं रखा हुआ है, इसीलिए यह अभी हमारे पास सुरक्षित है। लोगों ने सारे पत्तियां उखाड़ दी, सब पत्तियां ले गए। फिर हमने पूछा उन रोगियों से, तो हमने पाया कि वास्तव में बहुत काम करती है यह जड़ी, यह औषधि अस्थमा के लिए। मैं नहीं कह सकता कि 3 दिन के अंदर 3 पत्तों से कि 100% आपको अस्थमा ठीक हो जाएगा, परंतु मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि ये बहुत चमत्कारिक है और आप चाहें तो इसका प्रयोग करके देखें। तो अस्थमा के लिए, दमा के लिए, श्वास रोग के लिए यह रामबाण है। इसकी जो प्रयोग की जो विधि है वह भी काफ़ी सरल है। तो आपको इन पत्ते को तोड़ना है और इसको गोल सा बनाना है, पत्ते को गोली की तरह से, या इसको चबा करके भी खा सकते हैं या इसको कूट करके भी, और गुनगुना जो गर्म पानी है पीने लायक पानी के साथ सुबह एकदम खाली पेट इसको ले लेना है। इससे आपको आपके अस्थमा में, कफ रोग में पूरा लाभ होगा। हालांकि आयुर्वेद के अंदर श्वास रोग के लिए, कफ रोगों के लिए बहुत सारी चमत्कारिक औषधियों का वर्णन है, परंतु उन औषधियों में यदि इस दमबेल की बात की जाए तो मैं कह सकता हूँ कि उनमें यह अग्रणी औषधि है। श्वास रोगों के लिए, कफ रोगों के लिए हम भी बहुत सारी औषधियाँ बनाते हैं आप सबके लिए। आप उसका सेवन कर सकते हैं। जैसे छोटा बच्चा है, उसको भयानक खांसी है, अस्थमा है, एलर्जिक प्रॉब्लम है, ब्रोंकाइटिस है, उस स्थिति में छोटे बच्चों के लिए आपको 1 पत्ता भी नहीं लेना है, 1/4 पत्ता इसको ले करके, इसको यदि छोटा बच्चा है तो आप इसमें थोड़ा सा शहद मिला करके, इसको पीस करके फिर शहद मिला दें और फिर आप उसको दे दीजिए। तो उस तरह से आप उस बच्चे को पूरा श्वास में और कफ में और फंसा हुआ जो बलगम है उसको निकालने में मदद कर सकते हैं। तुलसी की पत्ती, तुलसी हम सब जानते हैं और मैंने तुलसी के संदर्भ में आपको बहुत सारे उसके गुण मैं बता चुका हूँ। तो तुलसी का 1-2 टपा रस निकाल करके, थोड़ा शहद मिला करके यदि छोटा बच्चे को चटा देते हैं तो उससे भयानक कफ और खांसी ठीक हो सकती है। तो बनी बनाई जो सिरप हैं, जो कफ सिरप हैं, दूसरी औषधियाँ हैं, मैं कहता हूँ कि उससे भी कहीं बहुत निरापद है ये जड़ी बूटियाँ, जो आप सीधा प्रयोग कर सकते हैं यदि आपके पास ये जड़ी बूटियाँ लगी हुई हैं। तो आज च्यवनप्राश के नाम पर लोगों में एक जिज्ञासा है, उत्सुकता है और एक बहुत बड़ा मार्केट भी है, परंतु हमने गुणवत्ता पर शायद इतना ध्यान नहीं दिया। इसकी वजह से आयुर्वेद की जो एक आज स्थिति होनी चाहिए थी, वो स्थिति हम आज वहाँ पर नहीं पहुँचा पाए। तो च्यवनप्राश में जो जड़ी बूटियाँ डलनी चाहिए, जो क्वाथ होनी चाहिए, हमने उसमें कहीं सोना चांदी से लेकर के न जाने क्या क्या द्रव्यों का हमने प्रचार तो शुरू कर दिया,
पर हम डालते नहीं हैं उसमें, क्षमा करना मुझे। जो जड़ी बूटियाँ डलनी चाहिए वो भी नहीं डलता है। और जो वैसज्य रत्नावली में या दूसरे ग्रंथों में जो च्यवनप्राश का विधान है, यदि हम उसको डालें तो जैसा च्यवनप्राश का आज आपको दिखती है आकृति, वैसी नहीं होती है। वो उसकी आकृति बदल जाती है और उसका स्वाद बदल जाता है। और जहाँ तक लाभ की बात रही, मैं आपको बताता हूँ, हम वो सारी जड़ी बूटियाँ डालते हैं, परंतु हम थोड़ी चीनी की मात्रा ज़्यादा डालते हैं। क्योंकि यदि चीनी की मात्रा, जितना शहद या चीनी का विधान है, यदि हम उतना ही डालें तो इतना कड़वा हो जाए कि आप खा नहीं सकते हैं। तो हमने जड़ी बूटियाँ कम नहीं की, थोड़ी सी मीठे की मात्रा बढ़ा दी, जिससे कि आदमी आराम से खा सके। उससे उसकी गुणवत्ता में कमी नहीं आई। परंतु आम जो लोग च्यवनप्राश बनाते हैं या जो कंपनियां बनाती हैं, वहाँ पर बहुत सारी, निश्चित रूप से मैं कह सकता हूँ कि हमने उस गुणवत्ता पर कहीं ध्यान नहीं दिया, उनके घटकों में ध्यान नहीं दिया। आपके यहाँ टनों च्यवनप्राश बनता हो, परंतु जड़ी बूटियाँ नहीं है कुंटलों में, तो फिर कैसे च्यवनप्राश बनेगा? तो जड़ी बूटियों का जो विधान है, जड़ी बूटियों की जो शक्ति है, तो च्यवनप्राश यदि आप बहुत ही ढंग से बनाएं तो वो मैं कहता हूँ कि यदि आप 1 चम्मच सिर्फ च्यवनप्राश खा लें, वो ऐड में नहीं, च्यवनप्राश खा करके ऐड करके कूदने वाले तो बहुत आपको दिख जाएंगे, परंतु यदि आप स्वयं खा लेंगे तो मैं समझता हूँ कि आप नहीं जंप मार पाएंगे। पर असली च्यवनप्राश खाएंगे तो आप कूदेंगे तो नहीं, परंतु फिर भी आप अपने अंदर बहुत ही एनर्जी फील करेंगे। ये मेरा आपके साथ बिल्कुल कथन है और आप उसका सेवन करके उस लाभ को पा सकते हैं। तो जब सर्दी हो, जुकाम हो, खांसी हो, किसी भी तरह की एलर्जिक प्रॉब्लम हो, तो आपको किसी भी तरह की किसी भी औषधि सेवन करने की आवश्यकता नहीं है। मैं यही कहना चाहता हूँ कि उसके लिए आप अच्छी तरह से बना हुआ च्यवनप्राश, वह चाहे आश्रम का हो या कोई चिकित्सक, वैद्य या जो आयुर्वेद का जानकार व्यक्ति आपके संपर्क में हो, या आप स्वयं आयुर्वेद के ज्ञाता हैं, तो आप विशुद्ध रूप से च्यवनप्राश बनाइए और अपने मिलने वाले और अपने नज़दीक के लोगों को आप सेवन कराइए। उससे च्यवनप्राश का तो जो उसकी प्रतिष्ठा, जो उसका यथार्थ जो रूप है, उसको मिलने से तो बढ़ेगा ही, उससे आपकी भी बढ़ेगी और आप बाकी लोग उसका सेवन करके वह भी तंदुरुस्त हो जाएंगे। तो उस सब रोगों के लिए आप च्यवनप्राश का सेवन कर सकते हैं। और तुलसी का, जैसे मैंने कहा कि उस तरह की चीज़ों का काढ़ा बना करके पी सकते हैं, रस निकाल करके पी सकते हैं। और मैं चर्चा कर रहा था अभी इस टेलीफोरा इंडिका के विषय में कि यह बहुत ही चमत्कारिक प्रयोग है श्वास रोगों के लिए, कफ रोगों के लिए। यदि आप शहर में रहते हैं, हालांकि यह पौधा एक गमले में भी उग सकता है और आप इसका सेवन कर सकते हैं, तो फिर भी कई बार नहीं होता है, तो उसके लिए हमें विकल्प ढूंढना पड़ता है। तो हमने इसको फिर छाया में सुखा करके लगभग 250 mg से आधा ग्राम तक की इसकी मात्रा हमने निर्धारित की। तो 250 mg को शहद में मिला करके फिर हमने चटाया। तो जो गले का रोग है, जो गले की खराश है या जो श्वास की बीमारी है, बलगम है, उसमें हमने देखा ये बहुत ही चमत्कारिक है, बहुत ही लाभकारी है। और जो लोग इसको डायरेक्ट प्रयोग कर सकते हैं तो वो सीधा ही इसका प्रयोग करें। तो सुखा करके भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। हालांकि यदि जड़ी की बिना भी आप नियमित रूप से प्राणायाम करते हैं, तो जो लोग इन्हेलर ले रहे थे, जो बिल्कुल ऑक्सीजन के बिना नहीं रह पाते थे, जिनका 23 घंटा 24 घंटा वो ऑक्सीजन पर ही रहते थे, ऐसे लोगों का भी पूरी तरह से ऑक्सीजन छूटा है प्राणायाम के करने से। और उसके लिए हमारे यहाँ औषधियाँ, अस्थमा के लिए, श्वास रोगों के लिए औषधियाँ हैं, उसके भी सेवन से, पर दमबूटी के सेवन से उसमें आप ज़रूर लाभ पा सकते हैं। आप किसी भी तरह के कोई भी चिकित्सा करा रहे हों, पर अस्थमा के लिए ये अस्थमा का हरण करने वाला जो यह पौधा है, यह जो औषधि है, इसको आप ज़रूर याद रखें और इसको लगा करके आप अपने घर आंगन की शोभा भी बढ़ा सकते हैं। इसके अतिरिक्त यदि आप औषधि सेवन करना नहीं चाहते हैं, तब भी आप नियमित रूप से घर बैठे हुए प्राणायाम करें और खाने में थोड़ा सा ध्यान रखें, बहुत ज़रूरी है। आज की हमारी ऐसी परिस्थिति हो गई है कि जब तक बीमार नहीं होते हैं तो रोग के विषय में नहीं सोचते हैं, बीमार हो जाते हैं, फिर भी हम गोली को खाने को तो तैयार हो जाते हैं, पर गोली के साथ जो पथ्य अपथ्य है उस पर हम ध्यान नहीं देते हैं। क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए।